हेलो गाइस, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? तबीयत से ठीक है आपकी? अ, आज मैं आपको बताता हूँ कि हमारा जो डिस्ट्रिक्ट मुल्तान है, ज़िला मुल्तान, इसमें परसों से जो ना इतनी शदीद बारिश आई है और इतनी तूफ़ानी बारिश आई है कि मैं आपको कुछ बता नहीं सकता। यहाँ के हालात बड़े पेचीदा हो गए हैं। सड़कों पे पानी 5-5 फुट पानी खड़ा हो गया है, गलियाँ बंद हो गई हैं, सड़कें नकारा हो गई हैं। अजीब किस्म का जो है ना सिचुएशन, हालात हो गए हैं। देखिए, मैं हमारे एक पार्क है घर के साथ, बिल्कुल मैं आपको पार्क दिखाता हूँ। वहाँ का मंजर देख लें। ये पार्क में अभी भी 3-3 फुट पानी खड़ा हुआ है। ये देख लें, 4-4 फुट पानी अभी भी खड़ा हुआ है। कि पार्क का कहीं से भी रास्ता नहीं है, बच्चे खेल भी नहीं सकते और झूले वगैरह भी नहीं ले सकते। ये देखें, इस पार्क का हाल देख लें।